नमस्कार दोस्तों, मैं हम यूट्यूब पे डेली लाइफ पर ब्लॉग में डालूँगी। ये मेरा पहला ब्लॉग है और आज ही के दिन भगवान पूरा बारिश झमझमा कर बारिश दे रहे हैं। इसके वजह से मेरे घर में पूरा पानी घुस गया है। मैं इसको सफाई करूँगी अच्छा से। देखिए, देख ही पा रहे होंगे, पानी पूरा घर में घुस गया है। देखिए देखिए देखिए, इसको मैं सफाई करूँगी और सुखाऊँगी। आज ये मेरा पहला ब्लॉग है। आई होप आप लोग मेरे को सपोर्ट करेंगे और इसी तरह और पसंद करेंगे मेरे ब्लॉग को। इसके लिए मैं धन्यवाद करती हूँ और इसको मैं साफ़ करके आगे मिलती हूँ।